आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको कुछ ऐसे किचन टिप्स बताऊंगी जो आपके काफी काम आएंगे। तो देखिए कुछ टिप्स हैं वो। अक्सर हम चॉपिंग बोर्ड का यूज सब्जियों को काटने के लिए यूज करते हैं। तो चॉपिंग बोर्ड अक्सर ऐसे ही हिलता है बार बार। देखिए कट करके बताती हूँ। तो ये आलू है, इसको मैं कट कर लेती हूँ। तो देखिए बार बार ये हिलता है। तो ये बार बार हिले ना और सब्जी हमारी एकदम सही से कटे। तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, हम कोई भी गीला कपड़ा इस तरीके का किचन टॉवल ले लेंगे और उसको अच्छे से गीला कर लेंगे। उसके बाद हम रखेंगे उसके ऊपर चॉपिंग बोर्ड और फिर करेंगे हम सब्जियों की कटिंग। तो हमारा चॉपिंग बोर्ड है वो बिल्कुल भी नहीं हिलेगा, आराम से हमारी सब्जी कट जाएंगी इस तरीके से। कटलेट बनाने के लिए तेल को गर्म करते हैं। तो तेल हमारे कटलेट में काफी ज्यादा मात्रा में भर जाता है और जो कटलेट या पकोड़े जो भी हम बनाते हैं वो इतने क्रिस्पी नहीं बनते। तो क्रिस्पी बने और तेल एकदम कम पिए, उसके लिए हमें 1 पिंच रेगुलर जो हम नमक यूज करते हैं वो डाल देंगे इस तरीके से तेल में। इससे हमारे पकोड़े क्रिस्पी भी बनेंगे और साथ ही तेल भी बहुत कम पिएंगे। रिलेटेड जब भी हम तेल गर्म करते हैं तो उसको चेक करने के लिए या तो हम लेंगे इस तरीके का लकड़ी का स्पैचुला जो हर किसी के पास मिल जाता है। उसको तेल में हम इस तरह डिप करेंगे और देखिए इसके चारों तरफ अब बबल्स आना स्टार्ट हो गए हैं, मतलब तेल हमारा थोड़ा हल्का गर्म हुआ। जब अच्छे से बबल्स आ जाएंगे तो तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा। और दूसरा तरीका है केले से रिलेटेड। अक्सर हम बाजार जाते हैं या मंडी जाते हैं तो काफी सारे केले आ जाते हैं, दर्जन 2 दर्जन। तो वो 2-3 दिन में काले काले हो जाते हैं इस तरीके के ब्लैक से और अंदर से गलने लग जाते हैं। तो इनकी सेल्फ लाइफ बढ़ाने के लिए हमें क्या करना चाहिए कि केले के जो ये वाला ऊपर वाला पार्ट होता है इस पे आप इस तरीके से या तो क्लीन रैप या फिर फॉइल पेपर तो सबके पास मिल ही जाता है। तो इस तरीके से लपेट दें ताकि अच्छे से कवर हो जाए इस तरीके से कर दें। ऐसा करने से केले की सेल्फ लाइफ है वो बढ़ जाएगी और लगभग 1 वीक तक हमारा केला है वो आसानी से चल जाएगा इस तरीके से करने से। शहद को लेके अक्सर हम शहद का यूज घर में काफी सारी चीजों में यूज करते हैं। तो शहद में चढ़ जाती है, चींटियां नहीं चढ़े उसके लिए क्या करना चाहिए, तो 7-8 ले काले मिर्च और काले मिर्च को आप शहद में डाल दें इस तरीके से और इसे मिक्स कर दें और फिर आप एयर टाइट कंटेनर को बंद कर दें इस तरीके से। ऐसा करने से आपके शहद में कभी भी चींटियां नहीं लगेगी। कसूरी मेथी को लेके अक्सर कसूरी मेथी का यूज हमें आलू से रिलेटेड, जैसे आलू की सब्जी हुई, आलू के पराठे हुए या आलू की कोई भी चीज बनाए तो उसमें 1 टेबल स्पून कसूरी मेथी लें और उसका हल्का सा भून लें। उसके बाद आप क्रश करके इस तरीके से और फिर उसको डाल दें तो आपकी सब्जी का टेस्ट है वो काफी बढ़ जाएगा। अक्सर हम चावल की खीर घर में बनाते हैं तो इस तरीके के चावल हमें यूज करने चाहिए, छोटे वाले। हमें इसके लिए या तो कोई अच्छी क्वालिटी का चावल या फिर कोई बासमती चावल यूज नहीं करना चाहिए। इसके लिए छोटे वाले चावल या फिर आप बोल सकते हो थोड़े सस्ते आते हैं वो वाले चावल भी यूज कर सकते हैं या फिर आप टुकड़ी वाले चावल जिनको बोला जाता है वो भी यूज कर सकते हैं। तो उनसे आपकी चावल की खीर है वो काफी टेस्टी बनती है, बजाय बासमती चावल से रिलेटेड ही है। तो जब भी आप खीर बनाएं उसके लिए चावल में सबसे पहले आधा छोटा चम्मच घी डालें और फिर चावल को अच्छे से इसमें इस तरीके से मैश कर ले। ऐसा करने से चावल के ऊपर जो पॉलिश होती है वो सारी उतर जाएगी। ये मैंने कम चावल लिए थे, आप थोड़े ज्यादा लो तो फिर उसके अकॉर्डिंग घी भी थोड़ा हमें ज्यादा लेना पड़ेगा। और इस तरीके से हम मसल लेंगे और इनकी जो पॉलिश होती है वो सारी उतर जाएगी और फिर इनको हम धो लेंगे 2-3 बार। उसके बाद हम खीर बनाएंगे तो हमारी खीर है वो काफी टेस्टी बनेगी। सारे किचन टिप्स काफी पसंद आए होंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।